जल्दी अमराज इनमें मैंने बताया था रक्स बहुत मुफीद है लेकिन रक्स स्टॉक्स अक्सर उन मामला में उन बीमारों में मुफीद है जहाँ नमी से मरज बढ़ता हो बरसात के मौसम में पानी लगने से और ऐसे मरीजों के अंदर अगर आप उनकी तहकी करेंगे तो अमूमन उसके पस मंज़र में कोई जल्दी अंदरूनी बीमारियाँ आंतरियों की बीमारियाँ या हदूदों की बीमारियां भी आपको मालूम होंगी और इससे मिलती जुलती एक दवा है क्रोटन जो पेट की शदीद तकलीफों में बहुत मुफीद है और बज किस्म की खारिशों में भी बहुत ही ज़्यादा असर दिखाने वाली चीज है रस्टॉक्स बाज़ जल्दी में मरजों में काम आती है जिनका पेट के पेट से या हदूदों से ताल्लुक है और क्रोटन जब रस्टॉक्स फेल हो तो मैंने क्रोटन देखा है वो खुदा के फल से बहुत अच्छा से दिखाती है क्योंकि दोनों का मिजाज मिलता जुलता है और शेख मोहम्मद साहब वक्फी जदीद के हमारे सदर थे वक्फ जदीद की हमारी बात मिलती थी उनके घर लगा करती थी उनको शौक था तो वहाँ मैंने उनको देखा कि बड़े सख्त बेचैन है मैंने कहा क्या हुआ कहते थे कि जी मुझे इस हिस्से में एक खारिश चली आ रही है जो पार्टीशन के बाद से शुरू है और जब मैं कभी कभी दबा दूँ तो कुछ में अंतरीओं में तकलीफ शुरू हो जाती है फिर वो जब ख्वाज बाहर आती है और इन दो के दरमियान वो रहती है बड़ी मुसीबत पड़ी हुई है सब इलाज करा बैठा हूँ मैंने उनसे जब मज़ीद पता किया तो ये पार्टीशन के बाद शुरू हुई थी और कैंप में ठहरना पड़ा था और कैंप में इतनी ख़तरनाक गंदी गज़ा थी और आटे में भी वो पत्थर मिले हुए और हर किस्म की गंदगियाँ मिली हुई कहते हैं मुझसे उससे मुझे ऐसी पेचिश लगी थी खूनी कि लगता था कि बचना महाल है डॉक्टरों ने जब पेचिश ठीक की है तो उसके बाद ये बीमारी लगी है तो उससे मुझे समझ आ गई कि पेचिश ठीक ही नहीं हुई वो जो अंदरूनी जिसम के अंदर कमज़ोरी है जो पेचिश की जरासीम का मुकाबला नहीं कर सकता वो कमज़ोरी बाकी रह गई जरासीम मर गए तो उस कमज़ोरी ने फिर जल्द पर अपना जोर डा, डाला वहीं जाहिर हो गई तो उनको मैंने मुझे याद नहीं कि पहले रेस्ट दिया था कि नहीं मगर यह कथी याद है कि क्रोटन से फायदा हुआ था क्रोटन एक हज़ार में दिया जब अगली दफ़ा मिलाऊ तो उनकी बातें खिली हुई थी हंसती कहते सुबह क्या असर दिखा कहते वो ना अंदरूनी बीमारी रही ना बैरूनी रही बिल्कुल मैं साफ सुथरा हंसता खेलता हूँ अभी जब मैं मॉरिशस गया था उससे पहले मॉरिशस की एक हिंदू खातून आई मेरे पास कि मेरे बच्चे को एक बीमारी है जल्दी जो किसी तरह पीछा नहीं छोड़ रही बहुत बुरा हाल था बेचारे का उसको भी पहले मैं रस्टाक्स मोहन पहले रस्वास से शुरू करता हूँ तो वो बढ़ गई तकलीफ और कौन कम नहीं हुई फिर उनको मैंने क्रोटन दी तो बहुत खुशी का फ़ोन आया कहते हैं जिस जिसम के ऊपर दाने दाने से कुछ खुश्की सी जाहिर हुई है लेकिन वो बेकरारी ख़त्म हो गई है पहली दफ़ा रात बच्चा आराम से सोया है और उनसे मैंने कहा कि आप जारी रखें और अगर आपको ज़रूरत पड़ी फिर ये दवा से पूरा फ़ायदा ना हो तो मैं मारिश से जा रहा हूँ आप उन्होंने भी जाना था आप मुझसे रब्ता कर लेना तो उसके बाद फिर उनकी किसी से सुना नहीं लेकिन जाने से पहले मैंने कहा था एक दिन पहले मुझे फिर बता देना तो उनका फ़ोन आया था कि बिल्कुल ठीक है अल्लाह के फसल से कोई अलग के तो उन्होंने नहीं कहा मगर मैंने एक साथ कह दिया था तो होम्योपैथिक दवाओं में कुछ तल्लु अंदरूनी बैरूनी के भी हैं उनको भी मरूज रखना पड़ता है